ताके तुम गुतकी बन जाओ तकवादार करो परहेजगार बन जाओ रोज़े का मकसद क्या है कि इंसान के अंदर तकवा की कैफियत पैदा हो जाए और तकवा से मुराद क्या है हर वो काम जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया है उसको करना और हर वो काम जिससे मना फरमाया है उससे बचना ये क्या है तो ये ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ रोजे अब फर्ज सुन पहली उम्मतों पर पुराने मजीद हमें बता रहा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं, हम उनकी उम्मत हैं। इनसे पहले एक लाख चौबीस हजार हमलाम गुजरे तो उनके जो उम्मतें थी उनके ऊपर भी रोजे फर्ज थे रोजे की गर्ज जो है रोजे का कंसेप्ट दुनिया के हर मजहब के अंदर पाया जाता है ये सफाई जिसमानी और सफाई रूहानी ये दोनों की सफाई करता है रोज़ा जिसम की भी रूह की भी जहन की भी सोच की भी ख्याल की भी और इंसान की कल भी हालत जो है उसको बदलने में ये बहुत मुफीद है ये अल्लाह का बनाया हुआ प्रोग्राम है सिस्टम है कम अज कम साल में एक दफ़ा तीस दिन का ये कोर्स करना हर मुसलमान पर फर्ज है इस प्रैक्टिस को करना हर मुसलमान पर लाजम है फर्ज है तो रोज़े आ रहे हैं रमजान मुबारक की आमद आमद है तो इसमें कोशिश करें हमने उस तरह रोज़े रखने हैं जैसे कि इसका रखने का हक है माह रमजान का पहला अशरा जो है ये क्या है? रह्मत। रह्मत रह्मत है। रहमत रहमत ही यक़म रमजान से लेकर दस रमजान तक इसको कहते हैं पहला अशरा तो ये सारा क्या है रहमत अल्लाह की रहमतें बरकतें, फ्यूज बरकात इसमें हमने भरपूर हासिल करने हैं और दूसरा अशरा मखफरत दूसरे अशरे में कोशिश करनी है कि मुकम्मल तौर पर मकफरत हम हासिल कर लें तीसरा अशरा इक्कीस रमजान से शुरू होगा और वो चांद रात तक जाएगा उसमें क्या करना है हाँ वो क्या है जहनम से आज़ादी यानी कि आपको पहले अशरे के खत्म होने पर कंफर्म हो जाना चाहिए कि मैं अल्लाह की रहमतों से मालामाल होगी इसका सर्टिफिकेट मिल जाना चाहिए फिर दूसरे अशरे में आपको कंफर्म हो जाना चाहिए कि मेरी हो चुकी। और तीसरे अशरे में यह कंफर्म हो जाना चाहिए कि मुझे जहंगल से आलाती मिल गई ये इतनी सारी जो है नेमतें, बरकतें रहमतें हासिल करने के बाद फिर आएगा ईद वाला दिन यकमशवाद और उस दिन क्या करना है खुशी का दिन है ये रोजे ईद फितर जो है तो खुशी में क्या करते हैं मुसलमान नमाज ईद अदा करते हैं अल्लाह की बारगाह में सरबू होते हैं और फिर सारे मुसलमान आपस में बगलगीर होते हैं मानका करते हैं मुसाफा करते हैं खुशी खुशी एक दूसरे को मुबारक देते हैं ये किस बात की खुशी चढ़ी हुई है इस पर गौर फिक्र करना किस बात की खुशी है जो जहन्नम से आजाद हो गया उसे खुशी ना हो तो और क्या जिसकी मकफरत हो गई वो उसको खुशियां ना चढ़ी हो तो और क्या जो रहमतों से माला माल हो गया उससे ज्यादा ज्यादात कौन हो सकता है तो ये है वो खुशियां से मेटने का दिन फिर उसके बाद ये नहीं है कि काम खत्म हो गया ईद वाले दिन खुशी मनाली फिर उसके बाद फिर छह दिन है उन छे दिनों में क्या है छोजे जिनको अल्लाह से मोहब्बत हो चुकी है तीस दिनों में वो बाकी छह दिनों में भी मोहब्बत जारी रखे मोहब्बत बंद नहीं कर देनी कि तीस रमजान हो गया तो जान छूटी नहीं उसको जारी रखना है वो छह दिन उसके बाद भी कोशिश करें बाकी ग्यारह महीने वो भी आपका उसी तरह तजिया नफ्स होता रहे कम खाना कम बोलना कम सोना ये वलियों की आरफों की कामलों की पैगंबरों की, की ये सिफात है ये नबियों पैगम्बरों की असफिया की मुतकीन, इन सब की ये सिफात हैं आदतें हैं इनके तरीके हैं तो इसके ऊपर हमने चलना है मुसलमान की शान क्या है वो तो कम खाता है आज भी साहब बता रहे थे जुम्मे कम खाता है वो हकीम साहब ने कहा यार सोल्ला मेरे पास कोई मरीज ही नहीं आता हकीम साहब ने कहा तो ने फरमाया कि तुम्हारे पास मरीज क्यों आएंगे ये जब बहुत ज्यादा भूख लगती है उस वक्त खाना खाते हैं मुसलमान। और जब अभी भूख बाकी रह रही होती है तो खाना छोड़ देते तो ये बीमार हो सकते ही नहीं तो आपके पास आएंगे क्यों तो मुसलमान को क्या करना चाहिए कम खाना चाहिए और बदकिस्मती ये है कि मुसलमान करोड़ों रुपया जो है वो जाया कर रहे हैं खाने पीने होटल रेस्टोरेंट शुआमे बर्गर पीजे ड्रम स्टिक रोस्ट ब्रोस्ट पता नहीं क्या क्या नाम रखे हुए हैं मकसद क्या है सिर्फ जुबान के चस्के इन चस्कों से इन ख्वाहिशात से निजात हासिल कराने के लिए अल्लाह ने ये प्रोग्राम रखा है सुबह शहरी से लेकर शाम अफ्तारी तक एक कतरा पानी का तुम्हारे पेट में रह हर जो हलाल चीज थी वो रोजे की हालत में हराम हो गई सुबह से लेकर शहरी से लेकर अफतारी तक अब कुछ भी खाना क्या है राम है मकरू है और ये अल्लाह की मंशा है अल्लाह जो चाहता है उसको हमने समझना है अल्लाह के मिजाज को अपनाना है अल्लाह क्या चाहता है अल्लाह ताला की जात ये चाहती है कि मेरे रंग में रंग जाए मेरे महबूब की उम्मत वाले मुसलमान अल्लाह की शान क्या है कि अल्लाह फरमाता है मैं खाता ही नहीं हूं अल्लाह की क्या है अल्लाह ना खाता है ना पीता है में है, क्या? ना है, ना है, ना से, है। से ना तुम भला नो ना मुझे ऊँग आती है ना मुझे नींद आती है तो हम भी कम से कम कोशिश करें कि नींद को कम करें रमजान में अल्लाह के तरीके के मुताबिक अल्लाह नहीं खाता तो आप भी अल्लाह की आदत को अपनाए चाहे आर्जी तौर पर ही अपनाएं तो फिर क्या होगा जब हम आहिस्ता आहस्ता ये जो मादी गजाएं हैं इसको कम करते जाएंगे तो आपकी रूहानी तरक्की शुरू हो जाएगी मादा जो है ना इंसान की जो खुराक है ये सिर्फ मादा नहीं है इंसान सिर्फ खाने पीने के लिए पैदा नहीं हुआ और गलत फहमी से ये समझ लिया है मुसलमानों ने कि जिंदगी का मकसद ही खाना जिंदगी का क्या मकसद है खाए चले जाना मुंह हलाए चले जाना नहीं ऐसा नहीं है पुराने जमाने में बुजुर्ग जो थे वो शाम को एक अफ्तारी करते थे खजूर के साथ अफतार कर लेते थे दो गूंद पानी पी लेते थे और अब लवाजमा भी इतने होते हैं कि वो मिदा खराब करने के अलावा और कुछ भी नहीं होता तो दोपहर बारह बजे से तैयारियां शुरू किस चीज की अफ्तारी का तो उस तरह तो नहीं ना खाना पीना होगा इसी बहाने मुंह में पानी आता रहेगा शाम तक गुजारा होता रहे तो समझना है हमने रमजान की रोजे की गर्जो गायत को उसकी हकीकत को कि इससे मराद अल्लाह की क्या है इंसान बन जाए मुत्तकी अहले तकबा में शुमार हो जाए इसकी रू मुसफा हो जाए उजल्ला हो जाए रोजा सिर्फ पेट का नहीं रखना मेदे का रोजा रखना है, ये गलत फहमी लोगों ने ये भी समझ लिया कि पता नहीं भूखे प्यासे रहने का नाम रोजा है ये फाका है रोजे का मकसद ये है कि आपके मेदे के साथ साथ आपकी आंखों का भी रोजा हो आपके कानों का भी रोजा हो आपकी जुबान का भी रोजा हो आपके दिमाग का भी रोजा हो भी सोचों का कल भी हर चीज का जब रोजा होगा तो फिर रोजा बनेगा वरना फक्का है वो तो डॉक्टर हकीम भी करा देते हैं बीमारों को ऐसा नहीं हमने ये समझना है कि हजूर वजम रमजान मुबारक में साठ कुरान खत्म किया करते थे एक दिन में एक रात को तो कितने पाने गए साठ गलते मामे अबू हनीफा इमा कुरान की हलाते जिंदगी पढ़े तो इंसान की अकल दंग रह जाती है और हम यहाँ एक कुरान अगर बड़ी मुश्किल से खत्म कर ले तो बताते फिरते हैं कि मैंने इस तरह कुरान खत्म कर ली तो वो देखें कि उनकी जिंदगी कैसे गुजरती थी रातें गुजरती थी नवाफिल हजूर गौ से चालीस साल ईशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ी कितने साल तो रमजान मुबारक में आप प्रैक्टिस करें यौरिया कराम की जिंदगी किताबें भरी पड़ी हैं उनके नक्शे कदम पर चलने के लिए बेहतरीन मौसम है ये जो टाइम होता है रमजान शरीफ का इसमें कोशिश करें नवाफिल पढ़ें जो है जिक्रजगार करें तिलावत कुरान करें नवाफिल पढ़े सलातुल तो तस्वीया रोजाना जो है वो नमाज तरावी है वो उसको आदत बनाएं होता यह है कि शुरू शुरू के दिनों में जो है रोजे रखते हैं तो मस्जिदें भर जाती हैं चंद दिनों के बाद मस्जिदें फिर खाली आखिरी दिन जब आते हैं फिर दोबारा जैसे वो बरसात में नहीं मैंड निकल के आना शुरू हो जाता है नहीं पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाते हैं ये क्या हुआ कि बस दो मिनट की जो है वो जोश चला उसके बाद वो खत्म तो ये रमजान शरीफ की गर्जो भाई को समझें और इसमें कोशिश ये भी करें कि हमारी जुबान जो है उसका चेक एंड बैलेंस कि आपकी जुबान से किसी को तकलीफ ना हो अली पाक में आता है जिसकी जुबान और हाथ से दूसरा मुसलमान महफूज नहीं वो मेरी उम्मत में से नहीं

खलसफा रह गया तलकीन गी न रह हम जाहिर परस्त मुसलमान बन गए क्योंकि जाहिर परस्ती का माशरा हमें मिला एक होती है आमाल, क्या आमाल किसको कहते हैं आपके जिस्म की हरकतों का नाम आपका वजू तहारत नमाज रकू सजू, जो कुछ भी जारी तौर पर आप करते हैं वो क्या है अमल ये है इस्लाह ए आमाल ये अच्छे اعمال हैं इसके बाद दर्जा आता है इस्लाह अहवाल का वो अंदर के बातिनी अहवाल को कंट्रोल करना ये भी जो है अल्लाह की डिमांड है हसद बुर्ग किन्ना नफा लूरूर तकबर चुगली गिफत गुस्सा अनाप्रस्तियाँ झूठ फरेबकारी लड़ाई झगड़ा ये सारा कुछ जो है इसको माहिर रमजान मुबारक के दौरान अपने अंदर से निकालना है ये अगर ना निकालना तो कुछ नहीं हासिल होगा कख नहीं मिलेगा ये जिनों में रख ले सिर्फ तिजल तसलियां हैं कि हमने तीस दिन भूखे रह लिया लेकिन हकीकत रमजान को समझना है इसकी फिलासफी को समझना है हमारे मम्बरों में से ये बातें बताई जानी चाहिए उत्ता क्या है रमजान शरीफ के अंदर ही हम कहते हैं बाजारों में आग लग गई महंगी हो गई सामान महंगा हो गया हर चीज जो है वो आसमानों पहुंच गई बिल्कुल हिंदुओं की दुकान नहीं की है सिखों की है लाला मोहम्मद रसल ला पढ़ने वालों का गिला शिकवा कर रहे होते मुसलमान वजह क्या है वजह ये है कि ईमान दिलों में दाखिल नहीं हुआ ऊपर ऊपर से मुसलमानों के घरों पैदा हो गए तो ये काफी नहीं है पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हमने होना है रमजान शरीफ के दौरान लोग नमाजें पढ़ के निकल रहे होते हैं और एक दूसरे को मजाक कर रहे होते हैं ऐसे होता है कि नहीं वजह इसकी क्या वो अल्लाह बाहर नहीं देख रहा अल्लाह के सामने यहाँ मुनाफ्त जो कर रहे थे अल्लाह के घर में खड़े गए बड़े सीरियस हो गए थे बाहर जाके गैर संजीदगी क्यों अल्लाह वहां पर भी मौजूद है इस बात को यह है वो इस्लाह आबाद अंदर की हालत जो है अगर नहीं बदली तो फिर यहाँ खड़े होकर जो थे वो हम क्या बने हुए थे असफिया अतकिया ये यही समझाते हैं बताते हैं के जाहिर के साथ साथ बातन को बदलो अंदर का जो आपका मिसना इंसान है उसकी असलाह करनी है कुरान मजीद अलहमद से लेकर वन्नास तक तीस सिपारे एक ही नुकते के गिर्द घूम रहा है एक ही नुकते की तरफ ला रहा है और वो क्या है इंसान से मुखातिब होकर ये कह रहा है कि तू बंदे का बन जा पाक पूरा क्या कह रहा है हर इंसान से तू बंदे बंदेला तो हमने बन के दिखाना है जितनी हमारे अंदर गलतियां कोताइया ग्यारह महीनों में होती हैं उनको छोड़े या ऐसा ऐसा कोशिश करें वो सारी जो है वो अल्लाह दूर कर देगा अल्लाह की रहमत जब शामिल हाल हो जाएगी तो खुद बखुद नफ्स और शैतान से छुटकारा हासिल हो जाएगा ये महीना जो है ये नफ्स और शैतान के साथ लड़ाई का महीना है इस्लाम की पहली लड़ाई कब हुई थी पहली जंग गजबा बदर इसी महीने में है सतारा रमजान को सतरा रमजान को रोजे की हालत में अल्लाह के रास्ते में रेगस्तानों में तपते हुए सहराओं में लड़े हैं और फतह हासिल हुई तो इसी हकीकत को अलामा इकबाल डिस्कस कर रहे हैं ना कि फिजाए बदर पैदा कर फरिश्ते तेरी नुसरत को उतर सकते हैं गर्तों से कितार अंदर कितार अब भी फरिश्ते वहां आ गए थे तो अब फरिश्ते बहुत हो गए करोड़ों अरबों फरिश्ते कल भी जिंदा थे आज भी जिंदा हैं लेकिन वो अपने अंदर जो है जज्बा ईमानी पैदा कर बदर वाला जो बदर के अंदर था वो अगर हो गया तो आज भी फरिश्ते मदद को आ सकते फरिश्ते हर वक्त हमारे साथ नहीं दो लेकिन यकीन नहीं ये बदली लिखते हैं ना तो मस्जिद में खड़े होके हम सोच रहे हैं कि ये लिख रहे हैं, हैं बाहर जाके बंद कर देते हैं आप बाजार में भी हो तो मुसलमान हो दरबार में भी हो तो मुसलमान हो मस्जिद में भी हो तो, तो मुसलमान हो खाना काबा में भी हो तो मुसलमान हो घर में भी मुसलमान ये नहीं कि घर में लड़ाइया झगड़े फसाद और फिर टोपी लेके मस्जिद में आ जाओ और दूसरी किस्त जाकर नहीं घर में भी मुसलमान बनकर रहना है जुबान का कंट्रोल ये रमजान शरीफ में बहुत जरूरी है कि आपकी जुबान से किसी को आंखों का कंट्रोल आंखों के जरिए से गुनाह जो है ये शुरू होते हैं सारे दूसरों के ऐप देखते हैं नमाजों में खड़े होकर आप अल्लाह की बारगाह में खड़े हैं कि आप चेकिंग ऑफिसर बन के आए हुए

शरी। रमजान शरीफ के दौरान कोई मसला हो कई मसाइल पेश आते हैं कई मोड़ आते हैं ये अंदर जो बैठा हुआ है ना हमारा दुश्मन बड़ा खबीस है ये जो नफ्स है शैतान है उसने बड़े बड़े अहलुल्ला को मंजिलों से गिराया है तो ये चक्कर चलाएगा बेशुमार खिचड़ी पकाएगा सोचे आएंगी ख्याल आएंगे रंग बिरंगे आएंगे ये जान नहीं छोड़ेगा लेकिन आप कोशिश जारी रखेंगे तो आहिस्ता आहिस्ता इस पर काबू पाया जा सकता है कोई मसला हो तो आपने डिस्कस कर लो ये नंबर मौजूद है हेल्पलाइन जिस वक़्त भी कोई मसला हो आप इस पर कॉल करेंगे आपको तो रहनुमाई फ्राहम की जाएगी ये अपनी मर्जियों से आप चलेंगे ना तो हो सकता कि उस तरह के जो फवायद हैं वो हासिल ना हो सके तो कोशिश करनी है कि हमने अलाफ बनकर इस रमजान को पिछले सारे से मुंफरद बनाना है जो गुजर गए उसमें रहनुमाई नहीं थी प्रॉपर गाइडलाइन नहीं थी देखा देखी का निजाम था तो अब जो है कदम कदम पर कोई मसला पेश आए रहनुमाई के लिए बाबर भाई मौजूद हैं डॉक्टर साहब मौजूद हैं कार्य साहब मौजूद हैं हमें बताएं ताकि साथ, साथ जो हमारे पास हमारे अलिया काम दीन से बुजुर्गान दीन से नबियों वलियों पैगम्बरों से हम तक जो पहुंचा है ताकि वो साथ साथ आपको मुंतकिल होता रहे ट्रांसफर होता रहे क्योंकि हुक्म है कि जिसके पास इल्म हो उसके लिए लाजम है कि वो दूसरों को तकसीम करे और दूसरों की रहनुमाई करे तो इल का फायदा ये है पैसा किसी के पास हो ना तो उसका फायदा यह है कि अल्लाह के रास्ते में खर्च करें तो इल्म जो है ये भी अल्लाह का दिया हुआ रिज्क है इसको अल्लाह की मखलूक में खर्च करना जो है ये ज़रूरी है वो तो अपनी मर्जी से चलने की बजाय अल्लाह के ताबे होना है कभी है जो भी नेक काम कर सकते हैं करें आखिरी अशरे में इतकाफ आएगा अगर कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है कि दुनिया से कट ऑफ हो जाए और अल्लाह की तरफ मुतवज हो जाए दस दिन जो आखिरी होते हैं उस अशरे के अंदर बेहतरीन मौका होता है लेकिन अफसोस यह है कि हम वह अशरा भी ज़ाय कर देते हैं वजह उसकी यह प्रॉपर गाइडलाइन नहीं है वो परहेजे नहीं रही वो बातें नहीं रही वो तनहाइयां नहीं है मोबाइलों को लेकर बैठे हुए हैं पर्दे उठाए हुए हैं मुंह नंगे हैं वो जो पहले जमानों में एतकाफ होते थे बाबर भाई अब वो नजर आते अब फॉर्मेलिटियां रह गई हैं रस्में रह गई हैं सिर्फ पहले तो मुंह ही देखते थे दस दस, दस दिन पता ही नहीं होता था कि एतकाफ जो है वो बैठा हुआ कहाँ है जब चांद रात होती थी तो सब उनको लेके आते थे मुबारकें देते थे तो खुदा रहा हम अपनी असल की तरफ पलटे ये मोबाइलों से भी जान छुड़ाएं अल्लाह की तरफ लो लगाए क्यों हर तरफ से मन शादी होकर मेरी तरफ मतवजो हो नबी पाग सल तजत पढ़ते थे तो आप रमजान शरीफ में तहजत पढ़ें प्रैक्टिस करनी है ना बाकी ग्यारह महीनों में आदत पड़ जाएगी इसके अंदर आदत शुरू करेंगे तो बाकी बाकी जो पूरा साल है वो चलती रहेगी पूरे साल मुसलमान रहना है रमजान के अंदर नहीं सिर्फ मुसलमान बनना और जब रमजान चला जाता है तो परेशान होने की जरूरत नहीं होती रमजान जाएगा रहमान कहीं नहीं जाएगा उसने हमारे साथ साथ ही रहना है अल्लाह ताला हम सबको अमल की फरमाए बाकी इंशाल्लाह आए रमजान में आए बाद नमाजे जुमा यहाँ पर दर्स हुआ करेगा तो क्योंकि शाम को मसरूफियत का टाइम है असर मगरब के टाइम जो है अफतारी या फिर उसके बाद तरावियों की तैयारी करनी होती है तो इसलिए टाइम चेंज किया इंतज़ामिया ने तो अगले जुमे कितने बजे होगा जुमे की नमाज के फ़ौर बाद यहाँ मस्जिद में और फिर ईद के बाद यही रूटीन होगी मगरब के बाद तो अल्लाह ताली हम सब को कामयाबियाँ का फरमाएँ आंखें बंद करके दिलूशरी